तैयार रहो। कोई मौका नहीं है। मतलब कुछ नहीं। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? दूधू पॉप खिलौना। मुझे एक मौका दो। चुप रहो। हाँ? हिलना मत। अब समर्पण करो। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? उफ। अब तुम्हारी बारी है। इस तरह छोड़ने वाला नहीं हूं। हे भगवान। मतलब कुछ नहीं। मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगा। उन्होंने हमले को पीछे ठेल दिया। क्या तुम्हारे पास केवल यही सब है? मैं तुम्हारे लिए खोल देता हूं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कोई चिंता नहीं। हम यहां नहीं बैठ सकते हैं। किसी काम का नहीं। बदलो। तुम एक कायर हो। कैसी हंसी है। मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। तुम सामान्य से ऊपर हो। कोई मौका नहीं है। वह ले लो। मेरी बारी है। अब सही समय है। बैकअप की जरूरत है। तुम मेरे मुकाबले के नहीं हो। वो क्या है? कोई मौका नहीं है। मतलब कुछ नहीं। वह ले लो। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? इस तरह छोड़ने वाला नहीं हूं। तुम एक कायर हो। मेरी बारी है। अब सही समय है। किसी काम का नहीं। क्या तुम्हारे पास केवल यही सब है? यकीन नहीं होता। ये बहुत मजबूत है। तुमने सोचा कि यह खत्म हो गया। बिल्कुल नहीं।